दोस्तों दोस्तों देखो, एक बिल्ली कितनी प्यारी सी बैठी थी, लेकिन तभी शैंडार बाबू ने उस पर बम फेंक दिया और बिल्ली फट के गिर पड़ी। फिर क्या, उसे घसीटते हुए घर ले जाया गया और शुरू हुई किचन में तैयारी। तभी एक और शैतानी आइडिया आया। बिल्ली ने अपने दोस्त को फोन किया, जो दिखावे में तो अच्छा निकला, लेकिन आते ही उसने उसके सिर पर जोर का एक थप्पड़ मारा। उधर बिल्ली ने मौके का फायदा उठाकर अपने शेर मामा को फोन कर दिया। शेर मामा तो दौड़ते हुए आया और आते ही बॉक्सिंग पंच मारकर शैंडार बाबू को ठंडा कर दिया। फिर क्या, बिल्ली ने दोनों को बढ़िया तरीके से पका डाला और शेर मामा के साथ बैठकर मजे से दावत उड़ाई। दोस्तों, ऐसे मजेदार वीडियो अगर रोज देखना चाहते हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करो।